हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। तो चलिए आज हम बनाते हैं मोमोज फ्राई। तो हमने यहाँ पर तेल गरम किया है। मोमोज की रेसिपी पिछली वीडियो में जाकर दे सकते हैं। हमने यहाँ पर मोमोज फ्राई कर रहे हैं, बहुत ही टेस्टी और लजीज मोमोज। तो इनको अच्छे से डीप फ्राई करना है ऑयल में। तो इनको दोनों साइड पलटा के अच्छा से ब्राउन शेप में फ्राई कीजिएगा। बहुत ही टेस्टी और लजीज मोमोज हैं। ये बंद गोभी से बने हुए मोमोज हैं। तो हम इनको फ्राई करके निकाल लेंगे। तो देखिए कितने अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, ब्राउन ब्राउन। ये देखिए बहुत ही टेस्टी और लजीज, देखने में बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। तो इनको हम एक प्लेट में रख लेंगे और इसमें हम रखेंगे सॉस, या फिर आप ले लीजिए चटनी। मोमोज की चटनी आप पिछली वीडियो पर देख सकते हैं। पहले आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा और वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। तो ये रही आपके सामने मोमोज और चटनी, बहुत ही टेस्टी और लजीज। तो बताइए मेरी वीडियो कैसी लगी आपको, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मैं दोबारा फिर से आपको फ्राई करके दिखाती हूँ। चलिए, हमने पहले तेल गरम किया। मोमोज अब मेरी पिछली वीडियो में जाके देख सकते हैं। यहाँ पर हमने मोमोज डाल दिया गरम तेल में और अच्छे से इनको डीप फ्राई करना है। सर्दियों का मौसम चल रहा है। ये देखिए कितने अच्छे सुनहरे सुनहरे गोल्डन कलर में मोमोज फ्राई होके निकल लिए हम। ये देखिए इस तरह से आपको भी फ्राई करना है और हम इनको प्लेट में रख देंगे। ये गोभी से बने हुए मोमोज हैं, बंद गोभी से बनाया जाता है इनको। बहुत ही टेस्टी और लजीज गोभी से बनते हैं और हेल्थ के लिए भी अच्छा रहता है। तो आप इसकी चटनी की रेसिपी देखना है तो आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी मोमोज की ज़रूर बताएं। ओके, बाय बाय, टेक केयर। सर्दियों से बचे रहें। थैंक यू।